So hello everyone, I'm Yogesh Vafna. So I'm back on my next video on market curiosity. So today I'm going to share you some few effective ways to connect with your client, with your audience, with your consumer, with your customers. So absolutely, this crisis have a big impact to most of the business, and we could not entirely mitigate the impact. But there are many few constructive, effective ways to smoothen this blow, basically. Yeah, before moving ahead with sharing the ways, I would love to share one research statistics and research interesting point over here. 79% of your consumer today, 79% of consumer, you can say as an Indian today, believes ki the brands respond today is going to influence future perception in terms of buying that brand. Yeah, it's very much true. आपका आज रिस्पॉन्ड इस क्राइसिस के दौरान जिस तरह से है, उसी पे ही आपका लेटर परफॉर्मेंस डिपेंड होगा. आपका कंज्यूमर आपके आज के परफॉर्मेंस से डिसाइड करेगा कि आपका प्रोडक्ट बाय करना है नहीं करना है. सो इट्स अ सिग्नल फॉर एवरी ब्रांड who wants to create a loyal consumer base. As I shared previously, loyal consumer is collecting a loyal consumer or acquiring a loyal consumer is very important for the brands and further. So absolutely, today decisive and positive action holds a power to transform adversity into opportunity. So आज crisis की जरूरत में हाँ, there are many ways we are saying कि ये negative होने वाला, ये होने वाला, बुरा होने वाला, economy downfall होने वाली, पर इसको positive और इसको opportunity में create करने के लिए कई तरह के हैं और हम कर सकते हैं. So I believe there are many ways to do it and definitely we'll fight together this coronavirus. So here are the few effective ways of sharing it. The first thing is what I want to share कि कस्टमर करोना वायरस कस्टमर स्ट्रेटजी आपको डिफाइन करनी पड़ेगी. शेयर योर कस्टमर. सो व्हाट डज एग्जैक्टली आई मीन. सो प्रोवाइडिंग अ सेंस ऑफ अथॉरिटी एंड रीअश्योरेंस इज गोइंग टू क्रिएट ईज इन टू योर कंज्यूमर्स माइंड. आप व्हाट आर यू गोइंग टू डू, व्हाट इज योर करोना वायरस कस्टमर स्ट्रेटजी इज वेरी इंपॉर्टेंट टू शेयर. टू एक्सप्लेन दैट, वन ऑफ द रिसेंट एग्जाम्पल आई विल गिव यू. There was a sugar cane factory which I have recently saw in the news. I loved that strategy. Sugar cane factory has the wine production line over there. So they have stopped their production line in terms of producing the wine, and they have converted, they have used that alcohol which was used for wine to create a hand sanitizer for the farmers who used to come to their factory to give them the sugar cane. Is it interesting? So there are small things. So this is what they so आपको clear define करना है कि मैं consumer के लिए इस करोना वायरस में मैं क्या strategy बना रहा हूँ, उनके better के लिए क्या कर रहा हूँ. So this is the very important point. So there are many examples you will be seeing together. Second is be honest towards the expectations. So please share whatever changes is happening in your businesses. Particularly I will share this point for real estate sector. Understand there are going to be a very big challenges coming. Already the sector was facing a big challenges, but today it's time you have to be transparent. किसी भी ब्रांड के ऊपर ट्रस्ट कब बिल्ड होता है, जब उसकी ट्रांसपेरेंसी कन्वे होती है. सो इफ रियल एस्टेट सेक्टर डू कन्वे टू दिया ऑडियंस, टू दिया कंज्यूमर कि वॉट आर दर करंट स्टेज ऑफ दर कंस्ट्रक्शन, वेर आर दे गोइंग टू रीस्टार्ट दर कंस्ट्रक्शन, वॉट इज द डिलीवरी टाइम लाइन डिले विच हैज हैपन. इफ अगर वो ट्रांसपेरेंट कम्युनिकेट करते हो, इट इट्सेल्फ इनिशिएट्स अ कोलैबोरेशन, एंड कोई भी कोलैबोरेशन में आपका पॉजिटिव ही आउटकम आता है. सो आप कोलैबोरेटिव जब आप शेयर करते किसी को अपना दुख दर्द और अपनी चेंजेस या अपने चैलेंजेस के बारे में, तो इन रिटर्न्स में आप कोलैबोरेशन मांग रहे हो. तो आप कोलैबोरेटिव अप्रोच रखते हो तो आपको पॉजिटिव आउटकम ही आएगा. इट्स वेरी मच इंपॉर्टेंट फॉर यू. सो दैट इज वन थिंग. सेकेंड, आप अपने एम्प्लॉयज़, आपके इनसाइड स्टेक होल्डर्स के लिए क्या कर रहे हो, शेयर ऑल दो सब, बिकॉज दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट. आप आपके एम्प्लॉयज़ को केयर कैसे कर रहे हो, आप आपका अप्रोच कैसा है, इससे आपका
आपकी तरफ एक रिस्पेक्ट कह रहे हो. सो पीपल विल स्टार्ट रिस्पेक्टिंग योर ब्रांड. सो प्लीज शेयर वॉट आर यू डूइंग राइट नाउ फॉर योर एम्प्लॉयज, योर स्टेक होल्डर्स, योर इंटरनल रिसोर्सेज, योर ह्यूमन पावर. आप उनका ख्याल कैसे रख रहे हो इस कैसेस के दौरान, इससे आपको बेटर रिस्पेक्ट गेन होगा आपके कंज्यूमर की तरफ से. सो दैट्स वन. गेट इन्वॉल्व इन टू लोकल इनिशिएटिव्स. एब्सोल्युटली आई हैव सीन टू मेनी लोकल इनिशिएटिव्स हैज बीन पुश्ड टुवर्ड्स दिस, हेल्पिंग आउट, प्रोवाइडिंग द फूड शेल्टर्स एंड ऑल दो सब. अगर आप इंडिविजुअल कर रहे हो तो कीजिए, नहीं तो आप खुद पार्टिसिपेट कीजिए और वो शेयर कीजिए. दैट शोज योर हेल्पिंग हैंड, हाउ काइंड यू आर टुवर्ड्स दिस क्राइसिस, टुवर्ड्स द पीपल, टुवर्ड्स द सोसाइटी. सोसाइटी की तरफ आप क्या कर रहे हो ये कम्युनिकेट, ये दिखाना बहुत जरूरी है और ये करना बहुत जरूरी है. दैट्स वन थिंग. सो वो एक दिखाए. अदर इज आपका क्लाइंट चेंज हो गया, उनकी लाइफ चेंज होगी, इसकी अकाउंटेबिलिटी यू आर टेकिंग दैट इन टू अकाउंट. सो प्लीज इनिशिएट सम न्यू कंटेंट एंड हेल्प देम विच इज मोर फन एंड एंटरटेनमेंट, हेल्प देम टू स्ट्रेस आउट देयर इज. अगर आपका आप इनकी लाइफ चेंज होगी वो समझ के आप कुछ नया कॉन्टेंट नया इनिशिएट करते हो उनके लाइफ में, जिससे उनको फन, एंटरटेनमेंट, उनका स्ट्रेस रिलीज होगा. सो एब्सोल्युटली आप कितने उनको रिलीवेंट मान रहे हो, आपके उनके लाइफ को कितना फॉलो, ये समझ में आएगा. सो ट्राई टू पुट अ एफर्ट कि जहाँ पे ये कन्वे हो जाए कि या मैं समझ चुका हूँ आपकी लाइफ चेंज होगी, आपका लाइफ का करंट स्टेट समझ जा रहा हूँ, तो मैं उसमें आपको कैसे हेल्प आउट कर रहा हूँ इसकी कोशिश कर रहा हूँ. सो दैट इज़ वन थिंग. अदर पार्ट इज कस्टमर्स को फील होना चाहिए कि देयर इज़ अ चांस, कोई तो उन्हें देख रहा है, कोई तो उन्हें सुन रहा है. सो प्लीज़ डू इनिशिएट सम स्ट्रैटेजी वेयर यू वुड रीच आउट टू कस्टमर्स, यू वुड मेक अ कॉल एंड शेयर देम, हे वी केयर फॉर यू, वी रिग्रेट द करंट क्राइसिस, द सिचुएशन इज, बट डोंट वरी, हाउ आर यू, वी केयर फॉर यू. आपको कुछ भी सपोर्ट देगा तो मुझे प्लीज़ बताइए. इमेजिन वॉट इम्पैक्ट इज गोइंग टू हैपन. थिंक अबाउट पीपल, आपके 1000 कंज्यूमर्स है, इसमें कई कंज्यूमर आइसोलेट हुए रहेंगे, होम क्वारंटाइन हुए रहेंगे या कहीं पर फंसे हुए रहेंगे. एवरी पर्सन हु इज़ आइसोलेटेड राइट नाउ और होम क्वारंटाइन और फेसिंग दिस क्राइसिस, सिटिंग एट होम इन लॉकडाउन, इज अ कंज्यूमर ऑफ, इट्स अ लॉयल, ही इज़ अ लॉयल टू समवन. अगर मान लो मैं एक एक्स पर्सन हूँ और मैं एक प्रोडक्ट यूज़ करता हूँ रेगुलर बेसिस पे, और मैं एक आइसोलेशन स्टेज पे आया हूँ, आइसोलेटेड हूँ, सडनली उस ब्रांड से मुझे कोई कॉल आता है और वो मुझे एक हालचाल, मुझे केयर का एक फ़ोन करता है, इमेजिन आई वुड रिमेंबर दैट ब्रांड अ लॉट एंड आई वुड बी मोर लॉयल टू देन. जब भी मुझे मौका मिलेगा उस ब्रांड की तरफ रिस्पॉन्ड करने का, आई विल बी द फर्स्ट पर्सन टू रिस्पॉन्ड. सो यहाँ पे आपका केयरिंग नेचर समझ में आएगा और हर एक कंज्यूमर को फील होगा कि या मेरा कंज्यूमर, मेरा ब्रांड जिसपे मैं बिलीव ट्रस्ट करता हूँ, मैं रेगुलर फ्रिक्वेंट बायर हूँ, वो मुझे देख रहा है और मुझे सुन रहा है. ये फीलिंग क्रिएट करना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है. ये सब चीज़ों को कम्युनिकेट करने के लिए आप मैक्सिमम चैनल्स को यूज़ कीजिए. आपका कम्युनिकेशन का जितना भी टूल किट है, आपका नेटवर्क, आपका एम्प्लॉई, आपका मीडिया एसेट, फिर आपका सोशल मीडिया हो, वेबसाइट हो, ऑल दो सब, इसका आप जितना ज़्यादा इस्तेमाल कर सकते हो उतना इस्तेमाल कीजिए. जस्ट एन एग्जाम्पल यहाँ पर आई विल शेयर यू. आप यू कैन इंट्रोड्यूस अ कोरोना वायरस लैंडिंग पेज ऑन योर वेबसाइट, अदर्स अ सिंगल वेब पेज. इस पे से आपका अप्रोच क्या है वो आपको दिखाइए एंड वहीं से रूट कीजिए. वेरी सिंपल थिंग. तो आप जितना इफेक्टिव वे से आप टूल किट्स को यूज़ करके इतना आप आगे बढ़ोगे. शेयर पॉजिटिव आइडियाज़ एंड एडवाइस, इट्स वेरी मच इंपॉर्टेंट फॉर इट. सो शेयरिंग अपलिफ्टिंग कंटेंट एंड एडवाइसेज इज़ वेरी मच इंपॉर्टेंट. आप ये कर पाओगे, ये कर सकते हो क्या इसका, यू जस्ट ट्राई टू डू दैट. इट्स वेरी मच इंपॉर्टेंट क्योंकि अभी एवरीवन इज डिस्ट्रैक्टेड टुवर्ड्स द नेगेटिव न्यूज़ हैपनिंग अराउंड हियर. एज आई शेयर कि ब्रेकिंग न्यूज़ का पैटर्न पूरा चेंज हो गया, हर 2 मिनट में ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है. आप इस डिस्ट्रैक्शन से आप इनको डिविएट कैसे कर सकते हो थ्रू योर वैल्यूबल कंटेंट. इफ़ यू डू दैट सक्सेसफुली, दे आर गोइंग टू रिमेंबर यू. दैट मतलब आप कितने उनके स्ट्रेस को कम करने की कोशिश करो, ये और कम्युनिकेट होगा. सो दिस आर फ्यू वेज, देर आर मेनी वेज. So if you know a perfect connecting point to connect with the audience,
यू कैन ड्राफ्ट एंड प्रॉपर कम्युनिकेशन. इफ कम्युनिकेशन इज ड्राफ्टेड प्रॉपरली, यू नो विच आर द प्लेटफॉर्म यू नीड टू यूज टू मार्केट. सो मार्केटिंग डजन, यू नीड टू डोंट एक्ट एज एन सेल्स पर्सन, यू हैव टू एक्ट एज एन हेल्पिंग हैंड पर्सन नाउ, राइट नाउ. सो डोंट ट्राई टू सेल एनी वन, ट्राई टू बी हेल्प. सो इट्स इट डजेंट मीन इफ यू डिसाइड टू डू मार्केटिंग, इफ यूर मनी, यू हैव अ राइट टू इंटरप्ट समवन्स लाइफ बाय शेयरिंग इररिलेवेंट कंटेंट. सो ट्राई टू डू प्ले योर रोल इन टू देयर लाइफ एंड हेल्प. सो इट्स नॉट ऑलवेज हमें सिर्फ मार्केट करना है, शो ऑफ करना है, आपको कुछ तो आगे इनिशिएट करना है. आई वुड कवर अप दिस ऑलवेज into three different words. What you need to do right now is react, respond and initiate. आप crisis के दौरान brands किस तरह से react करते हैं, respond करते हैं और initiate करते हैं, ये तीन शब्दों के बीच में पूरा गणित समेट लो और आपका marketing और branding को align करो. So yeah, stay home, stay safe, stay healthy, let's fight corona together. Here I am here to help all the business and entrepreneurs. आपकी uncertainty, आपकी curiosity को resolve करूँ. So this time I will end this. Our job is to not make always a money, our job is to make a difference. This is the time to make a difference in a society. So see you back from a next video.